أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ویلکم اسٹوڈنٹس آف کلاس فرسٹ ایئر ایٹ کیمبرج انٹرنیشنل سائنس کالج ان آن لائن کلاسز جینٹل مین ایز وی آر ڈیلی ٹیکنگ آور لیکچرس سو آور فرسٹ ایکٹیویٹیز اباؤٹ پیئر آف ورڈس تو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ بالکل تیار بیٹھے ہوں گے اپنی کاپیز آپ کے پاس ہوں گی پین ہوں گے تو آئیں اپنا جو پہلا سیگمنٹ ہے ہمارے آج کے لیکچر کا پیئر آف ورڈز اس پہ پیئر آف ورڈز ہے جی آج ہمارا پہلا ایکوائر پیئرز آف ورڈز اے سی کیو یو آئی آر ایکوائر حاصل کرنا حاصل کرنا شی ہیز ایکوائرڈ اے گڈ نالج آف انگلش شی ہیز ایکوائرڈ اے گڈ نالج آف انگلش سیکنڈ ہمارا پیئر ورڈ ہے جو پیئر ہے وہ اس میں ریکوائر مطلوب ہونا کوئی چیز مطلوب ہونا ڈو یو ریکوائر anything else do you require کیا آپ کو کوئی مزید چیز مطلوب ہے یعنی چاہیے ضرورت ہے ایڈورس ایڈوائس کہتے ہیں برخلاف نقصان دہ ایڈوائس دا رین ہیز ایڈوائس ایفیکٹ آن دی crops the rain has adverse effect on the crops موضوع نہ ہونا مخالف ہونا اورس مخالف آئی ایم اورس ٹو یا پاکستان is averse to war allowed اجازت allowed permission کے معنی میں اجازت ہونا you are allowed to enter the class You are allowed to enter the class.
allowed, ALOUD. ऊंची आवाज, बुलंद आवाज. He is reading aloud. Aloud. नेक्स्ट हमारे पेर है ऑल रेडी. ऑल रेडी, बिल्कुल तैयार, क्वाइट रेडी. ऑलरेडी, बिल्कुल तैयार. देवर All ready to go to the station. They were all ready to go to the station. Already a single else. पैलेस. आई हैव ऑलरेडी फिनिश्ड माय अवार्ड. आई हैव ऑलरेडी फिनिश्ड माय वर्क. I have already finished my work. आगे जी एसएससी ए डबल सी ई ए डबल सी ई डबल एस ए आर वाई एसएससी श्री के जुर्म. जुर्म श्री को ना. He cannot be made an accessory to the crime. He cannot be made an accessory. To the crime. accessory a double c double s or y accessory किसी से मुतलका कोई चीज. मुतलका चीज the break lamp and pump. And pump जो हो बनने वाला pump है. Are necessary or accessories of a cycle. Or accessories of a cycle. यानी ये एक cycle से मुतलका अशिया है. Require हासिल करना. Require मतलूब होना. She has acquired a good knowledge of English. Or do you require anything else? Adverse बरखिलाफ या नुकसान दे. The rain has adverse effect on the crops. Averse मुखालिफ
Pakistan is averse to war. Allowed, इजाजत होना, you are allowed to enter the class. Allowed, A-L-O-U-D, बुलंद आवाज में, he is reading aloud. Already, A-L-L-R-E-A-D-Y, बिल्कुल तैयार. They were all ready to go to the station. और A-L, single L से, already, पहले ही से, I have already finished my work. Accessory, accessory, श्री किजुर, he cannot be made an accessory to the crime. और A-C-S-S-O-R-Y, मुतल्लका चीज, इसमें क्या जाएगा? The brake, lamp and pump are accessories. Accessories, मुतल्लका, accessories of a cycle. उम्मीद है कि आपने ये पैरा वर्ड्स जो है उनको अपने पास दर्ज कर लिया होगा. एक दफ़ा लिखा है, साथ मैंने दोबारा बोल भी दिया है. तो इसके बाद हम जो हमारा नेक्स्ट सेगमेंट है उस पर चलते हैं. वो है एक्सरसाइज का जो हमारा लेफ्ट ओवर पार्ट है, हम उस पर जाते हैं. चैप्टर नंबर 2 था, उसके हम एक्सरसाइज कर रहे थे और वो एक्सरसाइज हमारी जो है दैट तकरीबन अपने अख्तिताम पे थी. ठीक है जी, उसमें हम एक लास्ट सेगमेंट जो हमारा रह गया था वो था पंक्चुएट दी फॉलोइंग लाइंस या पैराग्राफ. ठीक है जी, तो उम्मीद है कि आपने ये कर लिया होगा. अब इसको हम जो है वो वॉश कर देते हैं. रेज करने के बाद फिर अपना नेक्स्ट काम जो है उस पर चले जाते हैं. ये 15 नंबर का जो क्वेश्चन होता है जिसमें 5 पैरा वर्ड्स होते हैं, एक पैराफ्रेज होता है 5 नंबर का, 5 पैरा वर्ड्स होते हैं 5 नंबर के और 5 नंबर की पंक्चुएशन होती है. रमूज़ो औकाफ जैसे आप उर्दू में कहते हैं, कहाँ आपने रुकना है, कहाँ आपने कोटेशन मार्क देना है, कहाँ आपने क्वेश्चन मार्क देना है, कहाँ आपने फुल स्टॉप करना है, कहाँ आपने जो है वो शॉर्ट ब्रेक करनी है, पॉज करना है. तो ये सारी चीज़ें जो हैं मुख्तलिफ किस्म की 12 किस्म की करीब ये इलामत हैं, तो उनको हम अपनी रीडिंग और राइटिंग के दौरान इस्तेमाल में लाते हैं. किस लिए? ताकि हमारी जो रीडिंग है या हमारी जो राइटिंग है वो उसका जो मतन है वो वाजह हो, क्लियर हो. अब यहाँ पे हमारा जो पैराग्राफ दिया हुआ है कि जिसे आप पंक्चुएट करें, तो वो कहते हैं नाउ यू आर कमिंग टू समथिंग. किताबें खोलें आपके पास होंगी, तो अब आपने क्या करना है? नाउ यू आर कमिंग, अब नाउ इट शोज कि ये स्टेटमेंट है. ठीक है, आपने क्या करना है? पंक्चुएट the following lines. तो सबसे पहले आप क्या करेंगे? quotation mark लगाएंगे. ठीक है, now n capitalize करेंगे, short pause देंगे. now उसके बाद you are, आप देखिए उसने r को short किया हुआ है. ठीक है, तो क्या करेंगे? now you और इसके बाद है आर, तो आर को उसने शार्ट किया हुआ, तो क्या करेंगे? कामल अवार्ड यहां और ए. नाउ यू आ गया जी कमिंग, कमिंग को फिर उसने शार्ट किया हुआ है. आई एन के बाद उसने फिर इसको शार्ट कर दिया है, जी नहीं लगाया. नाउ यू आर कमिंग टू समथिंग. फिर काम, नाउ यू आर कमिंग टू समथिंग और उसके बाद कामे के बाद फिर कहते हैं सन. अगेन कम, नाउ एन को कैपिटलाइज करेंगे कामा, फिर यू आर, आर को उसने फिर शार्ट किया है, तो यू और यू लिखने के बाद आप क्या करेंगे? यू शुड पुट कम, उसके बाद आर ही लगाएंगे, यू आर, उसके बाद है कमिंग, कमिंग को उसने फिर शॉर्ट कर दिया, तो क्या करेंगे? सी ओ एम आई एन और साथ कमा लगा देंगे, तो इट शोज कि ये उसने शॉर्ट किया है. ठीक है, नाउ यू आर कमिंग टू समथिंग, समथिंग का फिर आप शॉर्ट पॉज लेंगे, कमा लगाएंगे, सन. ठीक है, सन के बाद फिर शॉर्ट पॉज आ जाएगा. नाउ यू आर कमिंग टू समथिंग सन, ही सेड. सन के बाद यहां पे आप कोटेशन क्लोज कर दें. ठीक है,
ये उसके सवाल थे। ही सेड, जो उसने कहे। यहां पे कोटेशन आपकी क्लोज हो जाएगी। आगे चूंकि उसने साथ जो है वो कंजंक्शन दे दिया एस, ही पुश डाउन द टफ वायर, तो इसको आप इसी तरीके से कंटिन्यू रखेंगे। पुश डाउन द टफ वायर टू सो ही कुड क्रॉस द फेंस। So he could cross full stop आ जाएगा। अब ये जो पहली आपकी स्टेटमेंट है ये है उसकी कोटेशन, ठीक है, उसका बयान है, उसकी बात है जो उसने कही है, तो उसका आपने वावैन में लिख दी है, कोटेशन मार्क्स में लिख दी है, ठीक है। उसके बाद ही सेड कंटिन्यू रखेंगे एज ही पुश्ड ऑन द टॉप वायर सो ही कुड क्रॉस द फेंस, आप यहां फुल स्टॉप कर देंगे। अब अगला जो सेंटेंस है वो पढ़े, कहते हैं दिस इज समथिंग आई वांट यू टू सी, ठीक है। अब चूंकि पहला लफ्ज है यहां पे टी है, लिहाजा हम इसको कैपिटलाइज करेंगे, और अब ये क्या है, स्टेटमेंट है, दिस इज समथिंग आई वांट यू टू सी, तो ये क्या है, इट इज स्टेटमेंट, लिहाजा अगेन यू शुड पुट कोटेशन मार्क, टी को कैपिटलाइज करेंगे। This is something I want you to see. I को capitalize करेंगे, I जहां भी होगा, शुरू में होगा, दरमियान में होगा, लास्ट में, उसका हमेशा capitalize करना है। I want see। अब यहां पे quotation तो खत्म हो गई, लेकिन यहां पे हमें थोड़ा सा emphasis नजर आता है, थोड़ा सा strong जो emotion है वो हमें आज है वो महसूस होते हैं। दिस इज समथिंग आई वॉन्ट यू, तो यहां क्या करेंगे आप, साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन का इजाफा करेंगे। ठीक है जी, यहां साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन आ जाएगा। तो दिस इज समथिंग आई वॉन्ट यू टू सी, कोटेशन क्लोज और साथ साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन आ जाएगा। क्लियर है जी? नाउ इसको कोटेशन मार्क्स में जा लिखेंगे, नाउ कामा यू आर शॉर्ट किया गया है, कामा लगा देंगे, कमिंग को फिर शॉर्ट किया गया है, कामा लगा देंगे, टू समथिंग अगेन शॉर्ट पॉज आ गया है, सन पॉज प्लस कोटेशन जो है वो यहां पे क्लोज हो जाएगी। ही सेड एज ही पुश्ड डाउन द टॉप वायर सो ही कुड क्रॉस द फेंस, इसमें कोई कोटेशन नहीं है, कोई पॉज नहीं आया है, ठीक है, पूरा एक सेंटेंस जो है वो यहां पर खत्म हो गया। अब फिर दिस इज समथिंग आई वॉन्ट यू टू सी, अब ये क्या है, अगेन कोटेशन है, तो इसको आपने क्या करना है, इन्वर्टेड कॉमा में फिर बंद कर देना है, लिहाजा पहले इन्वर्टेड कॉमा लगाएंगे, फिर दी दिस का जो टी है उसको कैपिटलाइज करेंगे। दिस इज समथिंग आई जहां भी आए, फिक्रे के शुरू में हो, दरमियान में हो, लास्ट में उसको आप कैपिटलाइज करेंगे, वॉन्ट यू टू सी क्वेश्चन मार्क की बजाय क्या करेंगे, साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन आएगा, स्ट्रॉन्ग जो स्ट्रेस ऑफ इमोशन है वो यहां पे हमें जो है वो देखने को मिल रहा है, लिहाजा कोटेशन क्लोज और साथ हम क्या करेंगे, साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन का जो इस्तेमाल है वो कर देंगे जी। इसके साथ हमारा ये जो सेगमेंट है इसका पेयर इसका पंक्चुएशन का वो अपने इख्तिताम को पहुंचा। अब उम्मीद है कि आपने ये अपने पास लिख लिया होगा। इसके बाद हम फिर चलते हैं आगे, हमारा जो चैप्टर है चैप्टर नंबर 3। तो उम्मीद ये करता हूँ कि आप ये एक्सरसाइज चूंकि हम सारी कर रहे हैं, सिनोनिम्स हम कर रहे हैं, आंसर क्वेश्चन हम कर रहे हैं, तो आप ये समझे कि आपके पेपर का जो एक पोर्शन है वो तैयार हो रहा है साथ साथ, लेकिन होगा तब जब आप इसको इसी स्पिरिट से लेंगे जिस तरीके से आपको पढ़ाया जा रहा है। अगर आप इसको इग्नोर करेंगे तो आपके लिए ये फिर मुश्किल हो जाएगा, आप कोप अप नहीं कर सकेंगे। तो बेहतर यह है कि जैसे जैसे साथ साथ काम चल रहा है इसी तरीके से उसको जो है वो आप साथ कर जाए। तो इसको आपने उम्मीद है कि लिख लिया होगा, इसको आप अरेज कर देते हैं जी। अगले उसमें सेगमेंट पे जाते हैं और वो हमारा है स्टोरी नंबर I3 है। अल्हम्दुलिल्लाह हम शुरू कर रहे हैं।
यह जी डार्क देवर एंड गोल्डन आइट। डार्क देवर एंड एंड गोल्डन आइट। यह हमारे चैप्टर है जी डार्क देवर एंड गोल्डन आइट, रे ब्रैडबरी। बाय रे ब्रैड यह हमारा राइटर है जी। डार्क देवर काले स्यालो, डार्क देवर यानी वो लोग जो थे वो क्या थे, डार्क काले स्याल थे। एंड गोल्डन नाइट और उनकी जो आंखों का रंग था क्या था, वो जर्द सुनहरी। द रॉकेट मेटल कूल्ड इन द मिडो विंड्स, वर्ड सिनोनिम्स The rocket metal cooled in the meadows, meadows, grasslands, sabzazar, the rocket metal कहते हैं जो रॉकेट की धात थी, दैट कूल्ड इन द मीडो, कूल ठंडी पड़ी, जो सब्जाजार था इन द मीडो विंड्स, कहते जो सब्जाजार की हवाएं थी उनमें जो रॉकेट की मेटल की धात था वो कहते ठंडी पड़ी। इट्स लेट कवर को कहते हैं, ढकने को कहते हैं। इट्स लिट गेव ए बल्गन पा, बल्गिंग लाउड एंड फास्ट पॉप वॉइस। इट्स लिट गेव ए बल्गिंग पा, कहते इसका जो ढक्कन था उससे तेज लेकिन ऊंची आवाज है वो बुलंद। फ्रॉम इट्स क्लॉक इंटीरियर स्टेप द मैन ए वुमन एंड थ्री चिल्ड्रन, क्लॉक इंटीरियर सिंबॉलिकल न्यूज का जो घड़ी की तरह गोल अंदरूनी हिस्सा था, इंटीरियर इनर पोर्शन। From its clock interior stepped a man, कहते है इसका जो गोल घड़ी नुमा या डाल नुमा हिस्सा था उसमें से एक आदमी, एक खातून and three children, they stepped out, कहते उन्होंने बाहर कदम रखा, they came out. The other passengers reeled away across the Martian window, reeled away. तेजी से चले जाना, रश। तेजी से भाग जाना। द अदर पैसेंजर्स रेल्ड अवे, कहते हैं दूसरे जो पैसेंजर थे जो मुसाफिर थे स्याह थे वो तेजी से चले गए। अक्रॉस दी मार्शियन मीडो, वो मार्शियन की जो चरागाह थी कहते हैं तेजी से उसके पार चले गए। लीविंग दी मैन अलोन अमंग हिज फैमिली, कहते हैं जो दूसरे मुसाफिर थे
वो आदमी को और उसके खानदान को वहां छोड़कर, कहते हैं वो तेजी से, वो जो मरीखी चिरागाह थी, कहते हैं उसके पार चले गए। ओके जी, इंशाल्लाह इसके बाद हम जो नेक्स्ट लेक्चर होगा वो जहां हम आज ख़त्म कर रहे हैं यहां स्टार्ट करेंगे, नेक्स्ट जो पैराग्राफ है वहां से। तो आज का जो लेक्चर है उसका यहीं तक हम उसको रखेंगे। तो कोशिश कीजिए कि अपने जो लेक्चर्स हैं इनको साथ साथ तैयार करते जाइए ताकि आपको कोई एक्स्ट्रा बर्डन जो है उसका वो है फेस न करना पड़े। उम्मीद है कि आप इंशाल्लाह अपना काम साथ साथ ज़रूर कर रहे होंगे। तो इंशाल्लाह मिलेंगे जी नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़, अस्सलामु अलैकुम।